लाइफोलॉजी फंडा के सभी दर्शकों का आज के एपिसोड में हार्दिक स्वागत है। आज के एपिसोड का विषय है शंख बजाइए रोगों से छुटकारा पाइए। माना जाता है कि समुद्र मंथन से प्राप्त 14 रत्नों में से छठवां रत्न शंख था। पुराणों और शास्त्रों में शंख ध्वनि को कल्याणकारी कहा गया है। इसकी ध्वनि विजय का मार्ग प्रशस्त करती है। शंख में गंधक, फास्फोरस एवं कैल्शियम जैसे उपयोगी पदार्थ मौजूद होते हैं। इससे इसमें मौजूद जल सुवासित और रोगाणु रहित हो जाता है। इसलिए शास्त्रों में इसे महाऔषधि माना जाता है। शंख से निकलने वाली ध्वनि तरंगों में हानिकारक वायरस एवं कीटाणु को नष्ट करने की क्षमता होती है। इस बात की प्रमाणिकता 1928 में बर्लिन विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने शंख ध्वनि पर अनुसंधान कर किया था। दरअसल शंखनाद करने के पीछे मूल भावना यही थी कि इससे शरीर निरोगी हो जाता है। घर में शंख रखना और उसे बजाना वास्तु दोष को भी खत्म कर देता है। यह भारतीय संस्कृति की एक अनुपम एवं अनूठा धरोहर है। शंखनाद से निकली ध्वनि से ओम शब्द उद्घोषित होता है और जहां तक ओम का नाद पहुंचता है वहां तक नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है। शंख बजाना स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत लाभदायक है। इससे पूरक, कुंभक और रेचक जैसी प्राणायाम क्रियाएं एक साथ हो जाती है। सांस लेने से पूरक, सांस रोकने से कुंभक और सांस छोड़ने की क्रिया से रेचक संपन्न हो जाती है। हृदय रोग, ब्लड प्रेशर, सांस संबंधी रोग, दिल से संबंधित मामूली से लेकर गंभीर बीमारी, मंदाग्नि आदि में मात्र शंख बजाने से पर्याप्त लाभ मिलता है। यदि कोई बोलने में असमर्थ है या हकलाता है तो शंख बजाने से ये दोष दूर हो जाते हैं। शंख बजाने से कई तरह के फेफड़ों एवं पेट संबंधी रोग दूर होते हैं, जैसे दम्मा, अस्थमा, क्षय, खांसी, प्लीहा यानी जॉन्डिस, यकृत अर्थात लीवर, पथरी, इन्फ्लुएंजा आदि रोगों में शंख बजाने से फायदा पहुंचता है। शंख बजाने से सांस की अच्छी एक्सरसाइज हो जाती है। शंख से प्राकृतिक कैल्शियम, गंधक और फास्फोरस की भरपूर मात्रा होती है। अतः प्रतिदिन शंख बजाने या फूंकने से गले और फेफड़ों के रोग नहीं होते एवं मुख के तमाम रोगों का नाश हो जाता है। शंख बजाने से चेहरे, श्वसन तंत्र, श्रवण तंत्र का फेफड़ों का व्यायाम होता है। शंख वादन से स्मरण शक्ति बढ़ती है। शंखनाद से आपके आसपास की नकारात्मक ऊर्जा का नाश तथा सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। शंख से निकलने वाली ध्वनि जहां तक जाती है वहां तक बीमारियों के कीटाणुओं का नाश हो जाता है। शंखनाद से सकारात्मक ऊर्जा का सर्जन होता है, जिससे आत्मबल में वृद्धि होती है। ऋषि श्रृंग के अनुसार बच्चों के शरीर पर छोटे छोटे शंख बांधने से व शंख जल पिलाने से वाणी दोष दूर होता है। पुराणों में उल्लेख मिलता है कि मूक व श्वास रोगी हमेशा शंख बजाएं तो बोलने की शक्ति पा सकते हैं। शंख जल स्वास्थ्य, हड्डियों, दांतों के लिए अति लाभदायक है। इसमें गंधक, फास्फोरस व कैल्शियम है। संगीत सम्राट तानसेन ने अपने आरंभिक दौर में शंख बजाकर ही गायन शक्ति प्राप्त की थी। शंख के जल से शालिग्राम को स्नान कराएं, फिर उस जल को यदि गर्भवती स्त्री को पिलाया जाए तो पैदा हुआ शिशु पूरी तरह स्वस्थ होता है एवं बच्चा कभी मूक या हकला नहीं होता। सुबह और शाम शंख ध्वनि करने का विधान सार्थक माना गया है। आइए
शंख बजाइए, रोगों से छुटकारा पाइए। अगर मेरा यह प्रयास आपको पसंद आया तो लाइक एवं शेयर करना न भूलें। अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इसी वक्त नीचे दिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक आप हमें यहीं पे इजाजत दीजिए। टेक केयर एंड कीप स्माइलिंग। थैंक्स अ लॉट।